पहले ये शॉर्ट्स देखो, फिर इसके फनी कमेंट्स के मजे लेंगे। ये मस्ती, ये जुल्फे, ये खुशबू, तो चलिए शुरू करते हैं। बारात लेकर वापस आ जाऊंगा, पर ऐसी हरकत कभी ना कर पाऊंगा। लड़का गांजा पिया है साला, मौत आ जाए लेकिन ऐसा कॉन्फिडेंस कभी ना आए। भाई नाच ले, बाद में तुझे नचाएगी। कुछ नहीं भाई, ये ड्रम में बहुत जल्दी जाने वाला है। भाई मेरे पापा होते और यह हरकत करता दूल्हा, तो बारात वापस भेज देते।